वेलकम टू मॉम्स डायरीज़। आज हम बात करेंगे कि अगर आपके बच्चे को बार बार सर्दी खांसी होती है तो इसके क्या कारण हैं और ऐसे में आपको क्या करना चाहिए। सर्दी खांसी का वायरस ऐसा है जो किसी पर भी हमला कर सकता है, चाहे वो नवजात शिशु हो या बच्चे या बड़े लोग। जो स्वस्थ दिखते हैं उनको भी सर्दी खांसी हो जाती है, लेकिन अगर इम्यूनिटी पावर मजबूत हो तो ये सर्दी खांसी जल्दी ठीक भी हो जाती है। लेकिन कुछ बच्चों को बार बार सर्दी खांसी होती है, ऐसे में उन्हें बार बार दवाई देना भी ठीक नहीं। बच्चों को बार बार सर्दी खांसी होना या दवाई देने के बावजूद भी सर्दी खांसी ठीक नहीं होना, ये कमज़ोर इम्यूनिटी का संकेत है। ऐसे में आपको बच्चों की इम्यूनिटी पावर बढ़ाने में ध्यान देने की ज़रूरत है। बच्चों की सर्दी खांसी के लिए और इम्यूनिटी पावर बढ़ने के लिए मैंने कुछ उपाय बताए हैं, उसे आप ज़रूर फॉलो करें। लिए मैंने यहाँ अदरक लिया है, इसका छिलका निकाल ले और इस तरह ग्रेट करके ले। ग्रेट किए हुए अदरक से इस तरह निचोड़ के रस निकाल ले, नीचे छन्नी रखे। अब 1 चम्मच अदरक का रस ले और 1 चम्मच शहद ले। बच्चों के लिए आप ज़्यादा शहद ले सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करें और रात को सोते समय इसे पिए। इसे पीने के बाद ऊपर से गरम हल्दी वाला दूध पिए। यहाँ पे मैंने गरम दूध लिया है, इसमें हल्दी ड्रॉप्स या हल्दी पाउडर डालें। ये रेमेडी आप रात में सोते समय ज़रूर फॉलो करें, इससे सर्दी खांसी दोनों से बहुत राहत मिलती है। इसके अलावा तुलसी सिरप आप बच्चों को रोज़ सुबह खाली पेट पिलाएं, इससे बच्चों की इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होगी। ये बहुत स्ट्रांग होता है, तो आप पानी में 1 चम्मच मिक्स करके पिलाएं। खांसी के लिए अडुल्सा सिरप भी बहुत अच्छा है, इसे भी आप बच्चों को दे सकते हैं। हमारे किचन में ही ऐसी कई चीज़ें मौजूद हैं जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट है और जो हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने में मदद करते हैं। तो आज मैंने हमारे घर के सामान से ही ऐसा ड्रिंक बनाया है जो बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ाएगा, बच्चों को सर्दी खांसी से दूर रखेगा और इससे बच्चों का पाचन भी अच्छे से होगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। यहाँ पे मैंने 1 लौंग, 1 हरी इलायची, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा और 1 काली मिर्च ली है। मैं आपको 1 कप के हिसाब से बता रही हूँ, तो आपको ये चीज़ें इतनी ही लेनी है क्योंकि हम ये बच्चों के लिए बना रहे हैं। अब इसमें 1 चुटकी अजवाइन और 1 चुटकी सौंफ डालें और इसे कूट के ले ताकि इसके सारे फ्लेवर्स बाहर आ जाए। इस तरह मैंने दरदरा कूट लिया है। अब एक पतीले में 1 कप दूध गर्म करने के लिए रखें। इसमें हमने जो मसाला भी कूट लिया है वो मिक्स करें। 2-3 तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा गौती चाय, इसे लेमन ग्रास या टी ग्रास भी बोला जाता है। 2 चुटकी हल्दी पाउडर, 2 चुटकी ग्रेट किया हुआ अदरक या 1 चुटकी सौंठ का पाउडर डालें और इसे 5 मिनट तक उबाल लें। आप इसमें थोड़ा सा जायफल भी डाल सकते हैं ताकि बच्चों को अच्छी नींद आए। ये दूध टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसमें शक्कर डाल सकते हैं। मेरे बेटे को मीठा दूध पसंद नहीं है, इसलिए मैंने शक्कर नहीं डाली है। मैंने दूध को 5 मिनट तक उबाल लिया है। दूध को ठंडा करके इस तरह छान लें और बच्चों को पीने के लिए दें। आप ये इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक या मिल्क बच्चों को रोज़ ज़रूर पिलाएं। मैंने जो भी चीज़ें यूज़ की है उससे बच्चों की सेहत बहुत अच्छी रहेगी, पाचन अच्छे से होगा, भूख बढ़ेगी, सर्दी खांसी से राहत मिलेगी, इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होगी और अच्छी नींद भी आएगी। मैंने 1 कप के लिए जितनी मात्रा बताई है उतना ही यूज़ करें, नहीं तो बच्चे इसे पिएंगे नहीं और ये सेहत के लिए भी ज़्यादा गर्म हो जाएगा।
वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मॉम्स डायरीज़ को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।